जिले में 455 छूट प्रमाण पत्र जारी किए गए। जिले में 465 करोड़ निवेश प्राप्त व जिले में 4000 से अधिक रोजगार प्राप्त। खेल जिले में सोने वाले कौन है और ये तस्वीर कहाँ की और क्यों वायरल हो रही? इससे पहले राजस्थान बीजेपी के ट्विटर का ये ट्वीट भी देख लीजिए। जनता करे हाहाकार, खर्राटे खींचे सीएम सलाहकार। 4 साल पूरा होने के बाद भी जब सरकार के पास गिनाने के लिए सिर्फ उबाऊ फर्जी आंकड़े हों तो नींद आ ही जाती है, फिर भले आप सीएम के सलाहकार ही क्यों ना हो। जिले में 455 छूट प्रमाण पत्र जारी किए गए। जिले में 465 करोड़ निवेश प्राप्त व जिले में 4000 से अधिक रोजगार प्राप्त। खेल जिले में दरअसल ये राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत के सलाहकार और निर्दलीय विधायक संयम लोढ़ा है, जिनका वीडियो सोशल मीडिया पर अब खूब वायरल हो रहा है। वीडियो सिरोही का है, जहां जिले के प्रभारी मंत्री महेंद्र चौधरी 4 साल पूरे होने पर राजस्थान सरकार के बेहतरीन कार्यों की जानकारी मीडिया को दे रहे थे। इसी दौरान उनके पास ही कुर्सी पर बैठे स्थानीय विधायक और मुख्यमंत्री के सलाहकार संयम लोढ़ा खर्राटे लेने लगे। वीडियो के मुताबिक पहले लोढ़ा उम्मीदें से बैठे दिखाई दिए और इसके बाद जब उन्हें तेज नींद ने जकड़ लिया तो वह कुर्सी पर ही आराम से सर पीछे करके लेट गए। कार्यक्रम में थोड़ी देर बाद ही उनके खर्राटे सुनाई देने लगे। लोढ़ा का यह वीडियो अब सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। लोग लोढ़ा के इस तरह सोने पर चुटकी ले रहे हैं। जिले में 455 छूट प्रमाण पत्र जारी किए गए। जिले में 465 करोड़ निवेश प्राप्त व जिले में 4000 से अधिक रोजगार प्राप्त। खेल जिले में वहीं अपने पास की कुर्सी पर बैठे लोढ़ा को सोते देख पहले तो मंत्री चौधरी कुछ नहीं बोले, लेकिन थोड़ी देर बाद वह चुटकी लेने से भी नहीं चूके। लोढ़ा को सोता हुआ देखकर प्रभारी मंत्री चौधरी ने कहा कि आप विधानसभा में भी सोते रहते हैं, वहां भी मुझे ही आपको उठाना पड़ता है। चौधरी ने कहा कि वहां भी लोढ़ा मेरे पास ही बैठते हैं। वहीं जिला प्रभारी मंत्री के चुटकी लेने के बाद संयम लोढ़ा मुस्कुराने लगे। जिले में 455 छूट प्रमाण पत्र जारी किए गए। जिले में 465 करोड़ निवेश प्राप्त व जिले में 4000 से अधिक रोजगार प्राप्त। खेल जिले में व जिले में 4000 से अधिक रोजगार प्राप्त। खेल जिले में